वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग को बताने वाले हैं एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट की ओर से। दोस्तों अभी जो है आप लोग का मार्कशीट जारी कर दिया गया है। तो आप लोग देख पाएंगे, हमने आप लोग को पिछली वीडियो में बताए थे कि 29, 30 और 31 आप लोग को बताए थे। अभी जो है 1, 2 और 3 तारीख यानी सभी का जो अभी आप लोग का मार्कशीट टाइपिंग टेस्ट का जारी कर दिया गया है। तो जो लोग जो जितनी डेट को गए थे उनका जो है आप लोग अपना अपना चेक कर लीजिए। ठीक है, पूरा चेक कर कैसे करेंगे, बस क्लिक करना है इसमें। जैसे इसमें क्लिक करेंगे और एक पेज अभी ओपन होके आएगा, उसमें आप लोग का एक पीडीएफ दिया जाएगा। जैसे ये पीडीएफ आप लोग देख पाएंगे, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। आप लोग का सारा डिटेल इसमें दिया हुआ है, आप लोग चेक कर लीजिएगा। बस इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को इन्फॉर्मेशन देना था। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।